हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब। अब मैं फिर से आज आ गई लौकी के जो सब्ज़ी होते हैं उसका एक यूनिक रेसिपी लेकर, जो आप पहले कभी नहीं बनाए होंगे। हमारे वेस्ट बंगाल में ये जो लौकी के पत्ते होते हैं इसमें से बहुत रेसिपी होते हैं, बहुत। तो ये एक यूनिक वाला रेसिपी है जो कि मैं बना चुकी हूँ घर पे और बहुत ही अच्छे बनते हैं। और मैं दावे से कहती हूँ ये पहली बार मैं ही बनाई, आगे आप ये रेसिपी नहीं देखे होंगे। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। और इसका नाम है लौकी पत्ते के ड्राई रोस्ट, जो आप ज़रूर बनाएं अपने घर पे, बहुत बहुत अच्छे बनते हैं।